हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। हाउ आर यू ऑल? काफ़ी टाइम के बाद, पूरे एक साल के बाद ये मकर संक्रांति आज फिर आ गई है और फिर से सेलिब्रेट हो रहा है जयपुर में, अजमेर में मकर संक्रांति। और ऑल ओवर द कंट्री एवरीबडी सेलिब्रेटिंग मकर संक्रांति टुडे। और मैं आपको बता दूं एक इम्पॉर्टेंट बात, आपकी इंडियन यूट्यूबर शाइनी ने एक साल कंप्लीट कर लिया है यूट्यूब पर। आपने मेरी लास्ट ईयर की मकर संक्रांति स्पेशल वीडियो देखी है? गाइज, अगर आपने मेरी मकर संक्रांति स्पेशल वीडियो नहीं देखी है लास्ट ईयर की, तो मैं उसको आई बटन में दे दूंगी, आप ज़रूर से देखिएगा, उसको लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा उस पर, और आप मुझे फीडबैक बताएंगे कि मेरे लास्ट ईयर से इस वाली वीडियो में कितने चेंजेस आए हैं एंड आर यू लाइकिंग द चेंजेस। बिकॉज मैं भी सीख रही हूँ वीडियो रिकॉर्डिंग करना, एडिटिंग करना, तो आपको डेफिनेटली रिजल्ट्स दिखेंगे इस बार की वीडियो में। तो एंजॉय करिएगा और बने रहिए मेरे साथ। मैंने बनाया था लास्ट ईयर भी इसी दिन में दाल बाटी और साथ में थे तिल के लड्डू, तो आज भी वही होगा स्पेशल डिनर में। तो मैं भी बस बनाने जा रही हूँ दाल बाटी, राजस्थान की स्पेशल डिश, और हम सब एंजॉय करने वाले हैं। साथ में है गुड़ के लड्डू और गुड़ की चक्की भी। मैं शेयर करूंगी आपके संग एक बार फिर से दाल बाटी की रेसिपी। So guys, just to elaborate the meaning of Makar Sankranti to all those who do not understand Hindi and why is it celebrated, I did research and I have some points for you that why is it celebrated and what its importance is. Makar Sankranti is celebrated in various parts of the Indian subcontinent to observe the day which marks the shift of the sun into ever-lengthening days. The days will be lengthy and the nights will be shorter than the present, providing us more time and energy to do all the chores. The day is also believed to mark the presence of spring in India and is a traditional festival also. So guys, happy Makar Sankranti to all of you. And guys, आपको मेरा लिपस्टिक का शेड कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना. It's not a promotional video, but I want to share the color of my lipstick with you because I really love this color. It's Siren in Scarlet, number 690. If I can show it to you, can you see it? Yeah, now it's coming. So this is the shade which I have put on my lips and it's looking awesome. तो ये है मेरी फेवरेट पिक और इसी को मैंने बना रखा है अपना वॉलपेपर। कमेंट करके बताना आपको ये पिक कैसी लगी। इट्स टाइम टू कुक डिनर, सो लेट्स गो इनटू द किचन। आज काम थोड़ा सा इजी हो गया है क्योंकि मम्मी ने ऑलरेडी आटा गूंद दिया है बाटी बनाने का, तो मुझे बस उसकी बॉल्स बनानी है और उसको बेक करना है और बस फटाफट से मिक्स दाल बना के हमारा डिनर हो जाएगा रेडी। तो चलते हैं किचन में। तो गाइज़, आज है 15th ऑफ जैन और आज सेलिब्रेट हो रही है मकर संक्रांति। वैसे ये 14 जैन को सेलिब्रेट होती है बट दिस ईयर इट इज़ फॉलोइंग ऑन 15th ऑफ जैन, तो आज है 15 जनवरी। तो हम बनाएंगे बाटी के साथ जो मिली जुली दाल होती है वो बनाऊंगी मैं। तो मैंने यहाँ पे ले ली है 2-2 मुट्ठी तो इन 5 दालों को मिला के मैं बनाऊंगी आज की बाटी के संग खाई जाने वाली बहुत ही टेस्टी दाल। और इस दाल को मुझे भिगोना है, तो मैं इसमें पानी डाल देती हूँ। मैंने वॉश नहीं करी है, मैं ऐसे ही भिगो रही हूँ। जब मैं इसको यूज़ करूँगी उसके पहले मैं 2-3 पानी से वॉश कर लूँगी। तो इसको अच्छे से पानी डाल के हम सोक कर लेते हैं दाल को। तो इस दाल को मैंने भिगो दिया है करीब आधे घंटे के लिए और आधे घंटे में ये दाल अच्छे से भीग जाएगी। तब तक हम तैयारी कर लेते हैं इसके छोंके की। और ये रहा बाटी का आटा जो कि मम्मी ने गूंद दिया है ऑलरेडी। मैं आपको दिखा दूँ कितना टाइट और कितना लूज़ होना चाहिए। देखिए उंगली डालते ही ये इतना अच्छा टाइट रहता है, तो इसकी बाटियाँ जो है वो अच्छी बनती हैं। तो आप इस आटे को गूंद लें। और आटे की रेसिपी
कैसे गूंदना है, मैंने क्या क्या डाला है, सेम प्रोसीजर जो मैंने अपनाया था वही मम्मी ने डाला है। तो आप मेरी पुरानी वीडियो जो है मैं आई बटन में दे दूँगी, वो आप ज़रूर से चेक कर लें कि मैंने आटे को कैसे गूंदा था। ये बिल्कुल वैसे ही आटा गूंदा गया है, बस इसके अंदर मम्मी ने थोड़ी सी हल्दी डाल दी है और कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं है। तो दाल को पहले मैं करूँगी बॉयल, और ये है छोके में जो जाने वाली चीज़ें हैं जो हम ऊपर से छोका लगाएंगे। उसके लिए मैंने ले लिया है यहाँ पे 2 से 3 तेज पत्ते, हींग, ज़ीरा, 5 लौंग और राई। साथ ही में जाएगा 2 प्याज को मैंने यहाँ पे चॉप कर लिया है, 1 टुकड़ा जिंजर का लिया है जिसको मैं ग्रेट करूँगी ऊपर से, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और यहाँ पर मैंने ले लिए हैं 2 टमाटर मीडियम साइज़ के, उनको मैंने चॉप कर लिया है, और धनिया पत्ती में लूँगी ऊपर से गार्निश करने के लिए। तो अब दाल को बॉईल कर लेते हैं। तो ये धुली हुई दाल यहाँ पर बिल्कुल तैयार है, मैंने 2-4 पानी से अच्छे से धो लिया है। और अब इसके अंदर मैं डालूँगी नमक, डालेंगे स्वाद के अनुसार, और साथ में डालूँगी मैं 1 चम्मच हल्दी और 1 चम्मच पिसी लाल मिर्च। तो ये तैयार है, और साथ में डाल देते हैं इसके अंदर पानी, और एक बार मिक्स कर देती हूँ और चढ़ा देती हूँ गैस पे 5 सीटी के लिए। दाल एकदम तैयार हो जाएगी। चढ़ा दिया है मैंने कुकर, और इसके अंदर आएगी अब 5 सीटियाँ। और मैं बता दूँ, अदरक लहसुन का पेस्ट भी मैं डालूँगी छोके के अंदर। जब हम इसको मसाले को जब हम भूनेंगे, तड़के को जब हम तैयार करेंगे, तो उसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट भी मैं ऐड करूँगी। तो गाइज़, मैं आज की रेसिपी बाटियों की मैं आपको दिखाऊंगी कि इसको माइक्रोवेव में कैसे बनाएं। बहुत ही जल्दी से बन जाती है, इजी है। सबसे पहले आपको आटा गूंद लेना है, उसकी रेसिपी आप मेरे आई बटन में देख सकते हैं। पहली वाली वीडियो में उसमें बता रखा किस मेथड से आपको उसको गूंदना है, कितना टाइट गूंदना है, कितनी देर के लिए रेस्ट करना है। उसके बाद अब मैं क्या करूँगी, छोटे छोटे गोले इसके बनाऊँगी और हाथ को ग्रीस करके अच्छे से उसको स्मूथ कर लूँगी। उसके बाद 10 मिनट के लिए मुझे इसको माइक्रोवेव करना है, और उसके बाद 10 मिनट के लिए मैं माइक्रोवेव से निकाल के इसको मुझे कन्वेक्शन मोड में डालना है। 180 डिग्री सेल्सियस पर मैं इसको बेक करूंगी करीब 10 मिनट के लिए, और बाटीज़ एकदम तैयार हो जाएंगी। तो शुरू करते हैं। तो मैंने बना लिए हैं पेड़े बाटियों के, इनको मैंने स्मूथ कर लिया है। हल्का सा तेल लगा के पाम पे आपको इनको अच्छे से स्मूथ कर लेना है, ऐसे गोले बना लेने हैं आपको। और अब मैं इसको डालूँगी माइक्रोवेव के अंदर, और माइक्रोवेव मोड में ही मैं इसको 10 मिनट के लिए कुक होने दूँगी। तो कांच की प्लेट को एक बार अच्छे से साफ़ कर लें, और इसी के अंदर आप रखते जाएं ऐसे ऐसे करके। अब मैं इसको बंद करूंगी, और इसको मैं माइक्रोवेव मोड पर इसको मैं कुक होने दूंगी 10 मिनट के लिए। तो मैंने 10 मिनट के लिए इसको शुरू कर दिया है, बेक होने के लिए रख दिया है माइक्रोवेव पार पे। तो मैंने इसको माइक्रोवेव कर लिया था 10 मिनट के लिए। अब मैंने इसको निकाल लिया है बेकिंग ट्रे पर, तो इसको रख दिया है। अब इसको सेट कर लेते हैं 180 डिग्री पर, और 10 मिनट के लिए इसको बेक कर लेते हैं। तो 10 मिनट का टाइमर लगा लें, 180 डिग्री सेल्सियस पर इसको हम बेक कर लेते हैं। और यहाँ देखिए दाल बिल्कुल अच्छे से उबल चुकी है, और मैंने इसको मिक्स भी कर दिया है। बिल्कुल परफेक्ट गली है, जैसी मुझे चाहिए थी बिल्कुल वैसी बनी है। और अब मैं इसके अंदर लगाऊंगी जल्दी से छोका। तो मैंने घी पिघला लिया है बाटियों के लिए, एक ही साथ मैंने कढ़ाई में डाल दिया था घी, पिघला लिया उसको। ये है छोके का घी जो कि मेरे को गर्म करना है, और इसके अंदर मैं कुकिंग शुरू करूँगी अब छोके की। तो मैंने डाल दी है लौंग, तेज़पत्ता, ज़ीरा, हींग, और इसके अंदर डाल दिया है राई। अब डालेंगे इसके अंदर हम प्याज। तो ये देखें 10 मिनट हो चुके हैं और बाटियाँ बिल्कुल तैयार हैं। अब मैं इसको निकाल कर घी में डुबो के फिर मैं इसको सर्व करूँगी। देसी घी इसके अंदर खूब लगता है, पर टेस्ट उसी से आता है। तो ये पक चुकी हैं, अब मैं इनको निकाल लूँगी। तो प्याज ब्राउन हो गई है। अब मैं इसके अंदर अदरक को ग्रेट कर दूँगी, जो टुकड़ा मैंने दिखाया था वो टुकड़ा मैं इसके अंदर ग्रेट करूँगी, और साथ में डालूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट 2 चम्मच, और जाएंगे टमाटर इसके अंदर। तो ये डाल दिया मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको मैं 1 मिनट के लिए भूनूँगी ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन निकल जाए। और अदरक को भी जो मैंने ग्रेट करा है उसका भी बहुत बढ़िया टेस्ट आता है, एकदम फ्रेश अदरक को अगर आप ग्रेट करेंगे तो। ये भुन गया है, मसाले में से खुशबू आ रही है, तो डाल देते हैं टमाटर। और टमाटर के साथ इसको भूनूंगी मैं करीब 2 मिनट। और फिर इसके अंदर मैं डालूंगी थोड़ा सा पिसा गरम मसाला, देगी मिर्च और दाल, और ये बिल्कुल डिलीशियस दाल बाटी तैयार हो जाएंगे। तो इसके अंदर मैंने डाल दिया है, जब टमाटर थोड़ा भुन गया मैंने डाल दिया पिसा गरम मसाला, 2 चुटकी
लाल मिर्च पिसी हुई देगी मिर्च जो है वो मैंने डाली है आधा चम्मच, और थोड़ा सा सॉल्ट डाला है। मैंने टेस्ट के लिए तो थोड़ा कम लगा था तो मैंने सॉल्ट ऐड कर दिया है। एक बार मिक्स करके इसके अंदर हम दाल को ऐड कर देंगे और दाल को इसके संग मिक्स कर देंगे अच्छे से। आप कंसिस्टेंसी इस टाइम पर आप सही कर सकते हैं। अगर आपको लग रही है बहुत ज़्यादा गाढ़ी है तो आप इजीली इसको थोड़ा सा पतला कर सकते हैं। अच्छे से इसको मिक्स कर दूंगी और इसके अंदर डालूंगी मैं ऊपर से, जब ये बॉईल आ जाएगा इसके अंदर हम ऐड करेंगे धनिया पत्ती, और ये दाल एकदम तैयार है। तो ये देखिए दाल में आ गया है बॉईल। अब मैं गैस को कर दूंगी बंद। हरी पत्तियाँ मैंने धनिया की इस पर डाल दी हैं, तो ये बिल्कुल दाल एकदम तैयार है। मैं इसको बंद कर दूंगी और 5 मिनट बाद सर्व करूंगी। यहाँ पर बाटियों को हम थोड़ा सा घी में डुबो लेते हैं। तो बाटी को लिया आपने, थोड़ा सा ऐसे बीच में से तोड़ा और इसको अच्छे से ऐसे हमने घी के अंदर, और वापस से जिसमें भी आप सर्व करें उसमें आप रख दें इसको। मैं फ़िलहाल यहाँ रख रही हूँ। ऐसे ही दूसरी बाटी लेनी है तो उसको भी अच्छे से आपको कोट कर देना है घी में, क्योंकि जितना घी इसके अंदर जाता है ये उतनी ही टेस्टी होती है, उतनी ही सॉफ्ट लगती है और खाने में भी बहुत मज़ेदार लगती है। तो इसको अच्छे से हमने कोट कर देना है घी से। ये देखिए ऐसे ही सारी मैं कर लेती हूँ। तो ये है दाल बाटी, आप इसको ऐसे ही खाएं। बाटी को आप चूड़ लें कटोरी में और साथ में दाल लें गर्मा गर्म। थोड़ी सी नींबू को निचोड़ें, थोड़ा सा नींबू इसमें निचोड़ेंगे और हम डालेंगे इसके ऊपर प्याज और इसको गर्मा गर्म खाएं। तो हैप्पी मकर संक्रांति टू ऑल ऑफ़ यू। ज़रूर से डिश ट्राई करना। माइक्रोवेव में बाटी कैसे बनाते हैं आपने देख लिया है, तो आप ज़रूर से ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएं जब आपने ट्राई करी तो आपसे कैसे बनी। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।